अस्सलाम वालेकुम। हमारे पास ये मशीन आई है। एक तो उसको सर्विस करना है, ये मॉडल है इसका DW70 ए, ठीक है। एक ये इसका ड्रम जो है ना, जब चलती है तो साइडों पे लगता है। आप देख सकते हैं ड्रम इसका एक साइड पे हो गया बिल्कुल, ठीक है। तो इंशाल्लाह दोनों का जो है ना मसला हल करते हैं। तो आपको साथ साथ दिखाते हैं इसको कैसे खोलना है और कैसे इसको सर्विस करना है, ठीक है। तो वीडियो के साथ बने रहें। थोड़ा सा हमने इसको ओपन कर लिया, बाकी साथ साथ आपको खोल कर दिखाते हैं। सबसे पहले इसका पैनल खोल लेना आपने। यहाँ पे एक ये स्क्रू और ये स्क्रू लगा हुआ है, ये दोनों आपने खोल लेने हैं। उसके बाद पैनल आपने निकालना, इसके लाग होते हैं, ठीक है। ये आप इसका पैनल निकाल लें। ये इसके चार स्क्रू होते हैं चारों तरफ, ये आपने ओपन करने हैं। ये इस तरफ से बिल्कुल डाउन हो चुकी है शाफ्ट, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये हम साइड पे कर देते हैं इसे। इसके नीचे एक स्क्रू है, वो आपने खोलना है। तो मैंने ऑलरेडी खोल रखा है, तो मैं आपको ये सिर्फ ऐसे ऐसे काट के ये निकाल लिया। इसकी ज़रा वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए ज़रा स्टॉप कर देता हूँ। ये चारों स्क्रू खोलने हैं आपने। स्क्रू खोलने के बाद आपको निकाल लेना है बाहर। ये चारों स्क्रू खुल गए, टप निकालते हैं बाहर, ठीक है। ये देख सकते हैं टप की क्या हालत है, बिल्कुल बिल्कुल ब्लॉक हुआ पड़ा है, ठीक है। मशीन के अंदर से भी देख सकते हैं, ठीक है। इस सर्विस से ये सारा जो है ना और वाश करते हैं तो आपको दिखाते हैं, ठीक है। और जो इसका मसला आ रहा है कि मेन, ठीक है, मेन मसला था कि एक साइड की तरफ बहुत ज़्यादा लगता है। ये आप देखें इस तरफ से शाफ्ट वर्किंग में है, ये भी वर्किंग में है, ये भी वर्किंग कर रहा है, और ये बिल्कुल प्लग हो गया, ठीक, क्लच इसने ग्रिप कर लिया, ठीक है। ये भी आपको इंशाल्लाह रिपेयर करके चेक कराते हैं कि कैसे ये शाखों को रिपेयर किया जाता है। ये शाखों को बाहर निकालते हैं, फिर आपको चेक कराते हैं कि ये जाम हुई है, क्या मसला है। निकालो भाई, बाहर निकाल लेना। अच्छा जी, जो इसका मेन शाख है सर, ये पूरा ग्रिप प्लग हो गया, ठीक है। इसको रिपेयर करना भी आपको सिखाते हैं। तो ये सर्विस हो जाए उसके बाद आपको चेक कराते हैं कि दोबारा इसको बंद कैसे करना है, और ये जो साइडों पर रखता है टप उसका क्या।